जब हर सांस एक संघर्ष बन जाए, फेफड़ों में जकड़न, भारीपन और वो बेचैनी जो आपको सोने न दे। जब सांस की घुटन इतनी हो कि मुंह से सांस लेनी पड़े। अब इस घुटन को और न सहें। पेश है हमारा विशेष एस्थमा रिलीफ फॉर्मूला, एक भरोसेमंद होम्योपैथिक समाधान जो सांसों की डोर को फिर से मजबूत करता है। यह ब्रोंकियल और कार्डियक अस्थमा के लक्षणों में तुरंत राहत देता है। फेफड़ों की जकड़न और श्वास नली के खिंचाव स्पैज़म्स को शांत कर यह आपको देता है गहरी और सहज सांस, बिना किसी साइड इफेक्ट के। खुलकर जिए, खुलकर सांस लें। पारुल होम्यो लैब, वर्षों का भरोसा।